नमस्कार मैं नीति पाटिल बोले नंबर वन न्यूज चैनल यशोदा मध्य अपना सर्व हार्दिक स्वागत महाराष्ट्र कर आपन गर्जा बात आता आज क्या ठड़क ब आप सब लोगों को नमस्कार आज मैं आप सब लोगों को एक बहुत अच्छी खबर देने के लिए आया हूँ एक ऐसी खबर जिससे आप बहुत खुश हो जाएंगे हर भारतवासी का सीना चौड़ा हो जाएगा अमेरिका दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश है अमेरिका दुनिया का सबसे अमीर देश है और अमेरिका का सबसे बड़ा अखबार है न्यूयॉर्क टाइम्स न्यूयॉर्क टाइम्स में खबर छपाने के लिए छपने के लिए बड़ा मुश्किल होता है न्यूयॉर्क टाइम्स में खबर छपना कल के न्यूयॉर्क टाइम्स के फ्रंट पेज पे खबर छपी है दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश के सबसे बड़े अखबार के फ्रंट पेज पे ये दिल्ली के शिक्षा मॉडल पे खबर छपी है और इस खबर में लिखा हुआ है कि दिल्ली के अंदर भारत में दिल्ली के अंदर शिक्षा क्रांति हो रही है दिल्ली के सरकारी स्कूल बहुत शानदार हो गए हैं दिल्ली के सरकारी स्कूलों में अब लोग अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों से नाम कटा कटा के दिल्ली के सरकारी स्कूलों में भर्ती करा रहे हैं और दिल्ली के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले गरीब बच्चे अपना अच्छा करियर बना बना के अपने अपने परिवारों की गरीबी दूर कर रहे हैं न्यूयॉर्क टाइम्स के फ्रंट पेज के ऊपर पूरी देश पूरी दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश के सबसे बड़े अखबार के फ्रंट पेज के ऊपर भारत के बारे में इतनी अच्छी खबर छपना दिल्ली के बारे में इतनी अच्छी खबर छपना हर भारतवासी का आज सीना चौड़ा है मैं सभी भारतवासियों को बधाई देना चाहता हूँ बहुत बहुत बधाई इस खबर में मनीष सिसोदिया जी की फोटो छपी है। न्यूयॉर्क टाइम्स के फ्रंट पेज पे आने के लिए दुनिया के सभी देशों के प्रधानमंत्री राष्ट्रपति मतलब बेचैन रहते हैं कि हमारा नाम हमारी फोटो आनी चाहिए वहां पे मनीष सिसोदिया जी की फोटो छपी है आज कल के न्यूयॉर्क टाइम्स के उग, अंदर इस खबर का मतलब यह है कि मनीष सिसोदिया को भारत दिल्ली का नहीं देश का नहीं दुनिया का सबसे अच्छा शिक्षा मंत्री घोषित किया गया एक तरह से मनीष सिसोदिया जी दुनिया के सबसे अच्छे शिक्षा मंत्री हैं ये बहुत बहुत गर्व की बात है न जाने कितने सालों के बाद मुझे तो पुराना कोई याद नहीं आ रहा कि न्यूयॉर्क टाइम्स के फ्रंट पेज के ऊपर भारत के बारे में कोई इतनी बड़ी पॉजिटिव स्टोरी छपी हो कुछ नेगेटिव स्टोरीज तो देखी है मैंने साल दो साल पहले छपा था कि कोरोना में सबसे ज़्यादा मौतें हो गई भारत में और कई सारी देखी लेकिन पॉजिटिव इतनी बड़ी स्टोरी बड़ी बात है परसों ही आपको याद होगा परसों ही हम लोगों ने ऐलान किया था कि हमें भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाना है 130 करोड़ लोगों को जोड़ना है 130 करोड़ लोगों का अलायंस बनाना है अब भारत रुकेगा नहीं अब भारत थमेगा नहीं हम सब लोगों को मिलकर भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाना है परसों ही हम लोगों ने ऐलान किया था और कल ये खबर छप गई बहुत बड़ी बात है एक तरह से कुदरत हमारा साथ दे रही है भगवान हमारा साथ दे रहा है भारत का दुनिया का नंबर वन देश बनने का जो सपना है 130 करोड़ लोगों का वो सपना अब साकार होने लगा है समय लगेगा मेहनत लगेगी खूब मेहनत करनी पड़ेगी पर अच्छी चीज़ ये है कि ब्रह्मांड की सारी शक्तियाँ हम सब लोगों की भारत के लोगों की मदद कर रही है बहुत बड़ी बात हो रही है भारत 75 साल पहले आज़ाद हुआ लोग पूछ रहे हैं इन पचहत्तर सालों में कई छोटे छोटे देश हमारे बाद आजाद हुए वो हमसे आगे बढ़ गए दूसरे देश हमसे आगे बढ़ गए भारत पीछे क्यों रह गया जबकि भारत के लोग इतने इंटेलिजेंट हैं भारत पीछे क्यों रह गया पूरी पूरे भारत के लोग जानना चाहते हैं भारत के लोग पूछ रहे हैं अगर हम लोगों ने इन्हीं पार्टियों और इन्हीं नेताओं के भरोसे देश को छोड़ दिया तो अगले पचहत्तर साल भी देश आगे नहीं बढ़ेगा अगले पचहत्तर साल भी हुई बीच जाएंगे भारत पीछे रह जाएगा 130 करोड़ लोगों को साथ आना पड़ेगा अड़चने भी बहुत आएंगी आसान काम नहीं है बहुत तंग करेंगे बहुत अड़चने आएंगी बहुत तरह की दुविधा पैदा करेंगे आज मनीष सिसोदिया को दुनिया का सबसे अच्छा शिक्षा मंत्री घोषित किया गया लेकिन उसके घर सीबीआई पहुंच के रेड़ मारने के लिए तो अड़चने बहुत आएंगी पिछले सात साल में भी कोई आसान काम नहीं था न्यूयॉर्क टाइम्स के फ्रंट पेज पे आना और दिल्ली के अंदर शिक्षा क्रांति करना पिछले सात साल में भी मनीष जी के ऊपर न जाने कितनी बार रेड हुई है ये पहली रेड नहीं है पहले भी कई बार रेड कर चुके कई झूठे केस कर चुके मनीष जी के ऊपर मेरे ऊपर कई बार रेड कर चुके सतेंद्र जैन पे कैलाश गहलोत पे हमारे कितने लोगों पे ये लोग रेड कर चुके कुछ नहीं मिला अभी भी कुछ नहीं मिलेगा तो सीबीआई अपना काम कर रही है उसे घबराने की जरूरत नहीं है सीबीआई को हम अपना काम करने दें उनको ऊपर से आदेश है कि भाई इनको तंग करना है ऊपर से आदेश है अड़चने अड़ाओ अड़चने आएंगी काम नहीं रुकेगा अड़चनों से काम किसी भी हालत में रुकने देना नहीं है अब एक ही अपना मकसद है इनके भरोसे अगर देश छोड़ दिया तो ये लोग भारत को कभी आगे नहीं आने देंगे हमेशा टांग खींचेंगे अब 130 करोड़ लोगों को मिलकर भारत को आगे ले जाना है आज मैं एक नंबर जारी कर रहा हूं मिस्ड कॉल नंबर नाइन फाइव वन ट्रिपल जीरो वन ट्रिपल जीरो मैं दोबारा बोल दू नाइन फाइव वन ट्रिपल जीरो वन ट्रिपल जीरो मिस्ड कॉल नंबर है जो जो लोग इस मिशन में जुड़ना चाहते हैं जो जो लोग भारत को दुनिया का नंबर वन देश देखना चाहते हैं जो जो लोग भारत को सबसे शक्तिशाली बनते हुए देखना चाहते हैं जो जो लोग भारत को सर्वश्रेष्ठ राष्ट्र देखना चाहते हैं इस मिशन में जुड़ो इस नंबर पर मिस्ड कॉल करो आप भी करो और सबसे कराओ और सारे मीडिया वालों से भी मेरी विनती है इस नंबर का खूब प्रचार करो ये देश आपका भी है विदेश हमारा सबका है इस नंबर का खूब प्रचार करो हमें 130 करोड़ लोगों को इस मिशन के साथ जोड़ जोड़ना है आप चाहते हो ना कि न्यूयॉर्क टाइम्स के फ्रंट पेज पर रोज भारत की खबर अच्छी खबर छपनी चाहिए और न्यूयॉर्क टाइम्स क्यों आप चाहते हो ना कि फ्रांस के लंदन के जापान के नॉर्वे के स्वीडन के हर देश के फ्रंट पेज के ऊपर भारत छाया होना चाहिए तो हम 130 भारत करोड़ भारतीयों को एक साथ आना पड़ेगा अपने अपने फ़ोन उठाओ मैं फिर से नंबर कर रहा हूँ नाइन फाइव वन ज़ीरो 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 वन ज़ीरो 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 नाइन फाइव वन ट्रिपल ज़ीरो वन ट्रिपल ज़ीरो इस नंबर पे मिस्ड कॉल करो इस मिशन के साथ जुड़ो अड़चने फिर से मैं कह रहा हूँ बहुत आएंगे, बहुत बीच बीच में ऑब्स्टेकल्स आएंगे लेकिन अब भारत रुकेगा नहीं अब भारत थमेगा नहीं बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू